सकते हो गाड़ी ये कंप्लीट हो चुकी है, फिटिंग बना चुकी है पूरी गाड़ी की और हेड लग चुका है। और गाड़ी को स्टार्ट करने का साउंड सुना दो, गाड़ी का साउंड कैसा निकला है। स्टार्ट करना। तो गाइस सुन सकते हैं, कोई आवाज़ नहीं गाड़ी के अंदर, एकदम साइलेंट गाड़ी है। हल्का थोड़ा खाया ना, हल्का थोड़ा देख सकते हो गाइस, बिल्कुल क्लियर साउंड है, कोई आवाज़ नहीं गाड़ी के अंदर। तो गाइस आप देख सकते हो, ये इसका पुराना हेड भी पड़ा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। और ये नया हेड मैंने लगा दिया इसमें। तो भाई जो ये वो टिक टिक की आवाज़ है, सिर्फ आपकी हेड में अगर दिक्कत होगी तब भी टिक टिक का नॉइज आपको आएगा, अगर टैपिड दूंगा तब भी आएगा। बस इस गाड़ी के अंदर कंडीशन क्या थी, टैपिड हमने इसका एडजस्ट कर लिया था, टाइम चेंज ओके थी इसकी, तो जो इसका हमने हेड खोला था, हेड में निकल के इसका हेड चेंज करना पड़ा मुझे। तो ठीक है, इसी का ध्यान रखिए। ओके बाय।